आज मैं आपको खराटे या स्नोरिंग के लिए एक बहुत ही सिंपल होम रेमेडी बता रही हूँ, जिसको आप 1 वीक भी करेंगे आपको रिज़ल्ट खुद ब खुद मिल जाएगा। वो इतनी अच्छी होम रेमेडी है जिसको अप्लाई करने से आप देखेंगे आपको खराटे आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो चलिए मैं बताती हूँ करनी कैसे है। ये देखिए, उसके लिए हमें मेन चीज़ चाहिए ये बादाम का तेल। आपके बादाम का तेल ये रात को लगाना है, आपको सोने से पहले 2 बूंद इस नोस्ट्रल में लगाना है, 2 बूंद इस नोस्ट्रल में। इसमें 2 बूंद लगाने के बाद ये नोस्ट्रल बंद करके इसको खींचना है, 2 बूंद इधर लगा के इस नोस्ट्रल को बंद करके उसको खींचना है। मैं आपको करके दिखाती हूँ लगाना कैसे। आपको 1 वीक तक ये बादाम का तेल अप्लाई करना है। आप देखेंगे 1 हफ्ता करने के बाद आपके खराटे जो हैं वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। ये देखिए आपको करना कैसे है। ये आपको थोड़ा सा बादाम का तेल लेना है, ये इतना बहुत है क्योंकि 2-2 बूंद ही चाहिए। ये मैंने लिया, ये फ्रेश बादाम का तेल है ये, और इससे आपको कोल्ड में भी रिलीफ मिलेगा। और एक इसका बेनिफिट और है, आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी और खराटे भी नहीं आएंगे। तो देखिए, फिंगर टिप करके इस ऑयल के अंदर, बादाम के तेल के अंदर आपको एक नोस्ट्रल में अच्छे से अप्लाई करना है। ऐसे देखिए मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया। अब ये नोस्ट्रल इसमें अप्लाई किया तो ये बंद करना है ताकि इसको अच्छे से अंदर खींच सके। ये देखिए इसमें अप्लाई हो गया। अब दूसरी नोस्ट्रल में अप्लाई करना है, अच्छे से अंदर अप्लाई कर लिया। अब ये ऑपोजिट नोस्ट्रल बंद कर, ये इसको बंद करके इसको खींचना है जो जहां लगाया है तेल। ये देखो ऊपर तक चला गया। बादाम का तेल वैसे ही बहुत अच्छा होता है, लगाने के बाद आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी और आप देखेंगे इसके रिज़ल्ट आपको 1 हफ्ते बाद आपको खुद ब खुद मिल जाएंगे कि आपको जो खराटे आ रहे थे वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। आप ये करके देखिए, रिज़ल्ट आपको खुद मिल जाएगा। तो मिलती हूँ जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।